من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الرسل فضلنا منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس صدق الله العظيم. شہنوں آپ کے ہاتھ میں ہیں اور اس میں شریعت انفارمیشن سروس کا 507 لیکچر آج یعنی 7 اکتوبر 2013 اکم ذی الحجہ 1434 ہجری بروز پیر بعد نماز عصر بعنوان حج و قربانی روایت و حقیقت کے آئینے میں کانفرنس ہال جامع مسجد عالیہ گن فاؤنڈری میں منعقد ہو رہا ہے اور خادم غلام یزدانی کنوینر آپ سے مخاطب ہیں. آج ہمارے درمیان ایک عظیم سکالر تاریخ اسلام و شریعت حافظ محمد اسحاق کمال قادری صاحب تشریف فرما ہے. حضرات آپ اس سے بھی واقف ہیں کہ حافظ صاحب ہماری ان نشستوں کو کئی سالوں سے برسوں سے دہے سے زائد ہو چکا گرماتے رہتے ہیں. ہمیں خوشی اس بات کی ہے کہ وہ اپنی مصروفیات کے باوجود اور مکان فاصلے پر ہونے کے باوجود وہ ہمارے لیے ایک والہانہ خدمت انجام دیتے ہیں جس کے لیے اللہ تعالیٰ سے ہم ہمیشہ دعا گو رہتے ہیں. یہ اعلان بھی آپ کے لیے مناسب معلوم ہوتا ہے کہ حج و قربانی کے بارے میں ہم ہر کوئی جانتے ہیں لیکن یہ ہے کہ ظاہر ہے کسی کے بھی معلومات مکمل نہیں ہوتے اور جب کوئی تہوار آتا ہے یا مبارک ایام آتے ہیں تو یہ ہمارے لیے ایک تازگی کا باعث ہوتا ہے اور ہم میں عبادت کا جذبہ پیدا کرتا ہے. ایسی نشستیں ہمارے لیے بڑی ہی مفید ہوتی ہیں اور آپ اس بات کا خیال رکھیں کہ جائندہ آئندہ جب کبھی بھی ایسی محافل نہ منعقد ہوں اس میں آپ شرکت کر سکیں. آج کا جو عنوان ہے حج و قربانی روایت و حقیقت کے آئینے میں یہ مولانا کا ہی دیا ہوا ہے اور یہ ہمارے رواج کے مطابق روایت کے مطابق ہم عنوان مقرر صاحب پر ہی چھوڑ دیتے ہیں. تو انہوں نے اس پس منظر میں کہ آئندہ چند دنوں میں یہ متبرک ایام سے ہم استفادہ کرنے والے ہیں انہوں نے خود یہ ایسا عنوان دیا ہے. مجھے قوی امید ہے کہ آپ حضرات پوری طرح سے اس خطاب سے استفادہ کریں گے. میں صرف اس اعلان کے ساتھ کہ کل نہیں پرسوں بہت ہی اہم عنوان سے ہمیں جناب محمد ضیاء الدین نیر صاحب محفل آپ کے اقبال اکیڈمی کے نائب صدر بلکہ کارگزار صدر ہیں شاید وہ اس وقت وہ مخاطب کر رہے ہیں اقبال اور ٹیپو سلطان کے عنوان سے. یہ بھی بڑا اہم عنوان ہے. آپ ممکن ہو ٹیپو سلطان کے بارے میں کچھ جانتے ہوں لیکن ایسے محافل جن میں خاص طور پر ان کے کارنامہ ان کے حیات اور جو کچھ سبق ہمیں ملتا ہے اس سے بارے میں معلومات ہوتی ہیں تو مجھے یقین ہے کہ آپ پرسوں اسی مقام پر اسی وقت چار شنبے کے دن بعد نماز عصر
महफिल इकबाल शिनासी के 729वें लेक्चर में शिरकत फरमाएंगे। मैं हमारे आज के मुखरिज साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो हमारे इस नशिस्त को शह नसीन पर तशरीफ लाकर मुखातिब फरमाएंगे। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد ومن تبعهم بإحسان أما بعد قال الله تعالى فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولله على الناس البيت من استطاع إليه سبيلا وقال النبي صلى الله عليه وسلم من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه وقال الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة وصدق رسوله النبي الكريم تمام تعریف کے لائق اللہ ہی کی ذات گرامی ہے وہ اللہ جو تمام جہانوں کے پالنہار ہیں وہ جو بہت ہی مہربان نہایت رحم فرمانے والے ہیں وہ جو بدلے کے دن کے مالک ہیں ایسے مالک ایسے معبود رحمان رحیم پروردگار کے درود اور سلام اس کے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کی ازواج پر آپ کی اولاد پر آپ کے اصحاب پر آپ کی صحابیات پر اور آپ کے ان تمام امتیوں پر جنہوں نے آپ کی پیروی کی اور قیامت تک آپ کی پیروی کرتے رہیں گے حمد و ثنا کے بعد آج آپ سے جس عنوان پر خطاب کرنا ہے وہ عنوان ہے حج قربانی روایت اور حقیقت کے آئینے میں۔ اس عنوان اور اس موضوع کے چھ پوائنٹس ہیں۔ پہلا فضائل اور وعیدیں حج سے متعلق، دوسرا حاجی کے اندر حج کی صفات کا آج فقدان کیوں ہے، تیسرا اعمال حج اور مطالب حج، چوتھا روح حج، پانچواں قربانی اور اس کا پیغام، چھٹا عشرہ ذی الحجہ اور یوم عرفہ کے فضائل و اہمیت، ساتواں اختتام الدعا۔ عنوان کی مناسبت سے جو آیت ہم نے آپ کے سامنے پڑھی وہ آیت چوتھے پارے کے پہلے رکوع کی آیت ہے، سورہ آل عمران کی آیت ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے لوگوں پر اللہ کے لیے بیت اللہ کا حج کرنا فرض ہے، کب؟ جب کہ وہ استطاعت رکھیں، اس کی طرف راستے کی سہولت کی صورت میں۔ پھر فرمایا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ، جس نے نافرمانی کی تو بے شک اللہ تعالیٰ تمام جہانوں سے بے نیاز ہے۔ حج کے فضائل میں اور اس کی اہمیت میں یہی بات کافی ہے کہ جتنی بھی عبادتیں ہیں وہ عبادتیں صرف اور صرف
स्टेट लेवल की हैं या ये कि बस मकामी तौर पर उनको अदा कर लिया जाता है, लेकिन हक हज जो है नेशनल और इंटरनेशनल लेवल की एक इबादत है और ये इस्लाम के पांच अरकान में से चौथा रुकन है। हज के माने आते हैं इरादा करना, कस्द करना, यानी अल्लाह के घर का इरादा करना। इबादत थे हज की गरज से, मनासे के हज की अदायगी की गरज से। अभी कल हज का जो लाइव टेलीकास्ट होता है और रोज़ाना हो रहा है, वो मनाजिर देख रहे थे और जहन के अंदर ये आयत फौरन आई और दुआए खलील भी उसी के साथ याद आई और वादे जलील यानी अल्लाह का वादा वो भी जहन में फौरन आया कि अल्लाह ने अपने खलील हज़रत इब्राहीम से फरमाया वअज़्ज़िन फ़िन्नास बिलहज यातूक रिजाला वअला कुल दामिर यातीन मिन कुल फज अमीक। ऐ इब्राहीम, आप लोगों में हज का ऐलान कर दो, आपके पास इस ऐलान करने के बाद देखेंगे आप कि पैदल भी लोग आएंगे और दुबली पतली ऊँटनियों पर सवारियों पर भी आएंगे दूर दराज के इलाके से। लियशहदू मुनाफ़िअ लहुम, ताकि उनके लिए वहाँ क्या फ़ायदे हैं, क्या मुनाफे हैं, वो उनका मुशाहदा करें। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब हुक्म हुआ, जब उन्होंने बैतुल्लाह की तामीर कर ली अल्लाह के हुक्म से, उन्हें हुक्म हुआ कि अब ऐलान करो हज का, तो सैयदना इब्राहीम ने फरमाया ऐ अल्लाह, मेरी आवाज़ कहाँ तक पहुँचेगी, कितने लोगों तक पहुँचेगी मेरी आवाज़। अल्लाह ताला ने फरमाया इब्राहीम, तुम्हारा काम ऐलान करना है, पहुँचाना हमारा काम है। ऐलान करना तुम्हारा काम है, इस आवाज़ को लोगों तक पहुँचाना हमारा काम है। अल्लाह का ये हुक्म पाने के बाद सैयदना इब्राहीम, रिवायतों में आता है जिसके रावी हज़रत इब्न अब्बास हैं, हज़रत इकरिमा हैं, मुजाहिद हैं, जुबैर हैं, वो फरमाते हैं कि इस हुक्म के पाने के बाद सैयदना इब्राहीम एक बुलंद मकाम पर खड़े हो गए और वहाँ पर उन्होंने ऐलान किया। अल्लाह ताला ने उस आवाज़ को इस तरह पहुँचाया कि जो रास्ते के अंदर पहाड़ थे, वो पहाड़ भी मुआविन बन गए उस आवाज़ को पहुंचाने में। और वो आवाज़ जिस तक पहुंची और जिसने लब्बे कहा, उसको तौफीक हज की मिली। और उस आवाज़ को सुनने के बाद जिन रूहों की ज़ुबान पर लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक आया कि अल्लाह, हमने आपकी आवाज़ को सुना और हम आपके हुक्म की तामील में हाजिर हैं, ऐ अल्लाह हाजिर हैं, अल्लाह ताला ने उसको हज की सआदत से सरफराज किया। आज देखिए जो बात कही थी कि आप तो ऐलान कर दीजिए, यह कुरान की पेशिन गोई
कोई भी पेशन गोई मैं समझता हूँ इस तरह यूनिवर्सली साइंटिफिकली एकेडमिकली इतनी ज़्यादा पावरफुल और इतनी ज़्यादा रियलिस्टिक नहीं है जितनी कि ये हज से मुताल्लिक अल्लाह ताला ने फरमाया कि आप देखेंगे दूर दराज से लोग आएंगे, पैदल भी आएंगे, सवारियों पर भी आएंगे। चुनांचे आज ये मुशाहदा है कि दुनिया के जितने भी ममालिक हैं शायद ही कोई मुल्क ऐसा हो जहां से कोई ना कोई हाजी ना आता हो हज करने के लिए। और पैदल भी आते हैं, सवारियों पर भी आते हैं। और ये हाल है कि जिस वक्त वो मंजर देख रहे थे ऐसा मालूम हो रहा था कि कदम रखने की जगह ही नहीं है। लाखों की तादाद में वो लोग हैं जो वहां मौजूद हैं जो ये फरीजा अदा कर रहे हैं, और बिला मुबालगा करोड़ों की तादाद में वो हैं जो अभी वेटिंग लिस्ट में चल रहे हैं। कई कई साल हो गए वेटिंग लिस्ट में चल रहे हैं, और बिला मुबालगा करोड़ों वो लोग हैं जो दिल के अंदर आरजुएं रखते हैं लेकिन उनके पास इस्तेआत नहीं है घर तक पहुंचने की, अल्लाह के घर तक पहुंचने की। ये अल्लाह ताला की वो पेशन गोई है कि आप देखेंगे कि लोग आएंगे जोक दरजोक दूर दराज से आएंगे और वो यहां के फायदे हासिल करेंगे। इसी तरह सैयदना इब्राहिम ने जो अल्लाह ताला से दुआ की थी जिस वक्त अल्लाह के हुक्म से अपनी बीवी साहिबा और अपने बेटे हजरत हाजरा और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को उस मकाम पर छोड़ा जहां पर न पानी था न चारा था न घास था, एक रेगिस्तान था, चटियल मैदान था, बस रेगिस्तान था। वहां पर छोड़ने के बाद उन्होंने एक दुआ की अल्लाह ताला से, रब्बना इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैर ज़ी ज़रअइन इंद बैतिकल मुहर्रम रब्बना लियुकीमु अस्सलात फजअल अफ़इदतम मिनन नास तहवी इलैहिम वरज़ुक़हुम मिनस समराति लअल्लहुम यशकुरून। अय हमारे पालनहार, बेशक मैंने मेरी औलाद को ऐसे मकाम पर बसा दिया है तेरे हुक्म से जहां न कोई खेती है और न कोई पानी न घास है, तेरे मोहतरम घर के पास। आए हमारे परवरदिगार, इनको तौफीक अता फरमा कि ये नमाज के कायम करने वाले बने। उसके बाद दुआ मांगी है, अय अल्लाह लोगों के दिलों को इनकी तरफ मायल कर दे। फजाल अफ़इदतम मिनन नास, लोगों के दिलों को इनकी तरफ मायल कर दे। तहवी इलैहिम, जो इनकी तरफ मायल हों, इनकी तरफ आए, इनसे मोहब्बत करें, इन्हें चाहें। वर्ज़ुक़हुम मिनस समरात लअल्लहुम यशकुरून, और फलों की रोजी इनको अता फरमा ताकि ये शुक्र गुजार हो। अब जिस वक्त ये दुआ की थी उस वक्त तो 2013 के वो मनाजिर नहीं थे लाइव टेलीकास्ट जो हम यहां देख रहे हैं हज के। आज देखिए आप जो कहा था कि लोगों के दिल माइल हों उनकी तरफ और फलों का रिस्क उनको आता हो, लफ्ज बलफ्ज ये दुआ कबूल हुई है और ऐसे माइल हैं लोगों के दिल ऐसे माइल हैं कि कोई भी मुसलमान ऐसा नहीं है जो अपने दिल के अंदर आरजू न रखता हो उस घर को जाने की, अल्लाह के घर को जाने की। जैसा कि मैंने कहा लाखों पहुंच गए हैं, करोड़ों वेटिंग लिस्ट में हैं और करोड़ों तमन्ना रखते हैं। तो अहमियत के लिए और उसकी सदाकत और हक्कानियत के लिए यही बात काफ़ी है। हर साल कोई इनविटेशन वहां से इशू नहीं होते, वहां की गवर्नमेंट की तरफ से इशू नहीं होते, उसके बावजूद लोग चले जा रहे हैं, धक्के खा रहे हैं, लाइन में लगे हैं, परेशान हो रहे हैं,
लेकिन उस घर को जाने की तमन्ना है। कैसी कैसी मुसीबतें मशाकिल उठाकर वहां पर जाते हैं। इसी तरह हज को अफजलुल जिहाद फरमाया। एक हदीस में जिहाद कहा, एक हदीस में अफजलुल जिहाद कहा, जिहाद से भी अफजल है। क्यों कहा? इसलिए कहा कि हज जो है इबादतों का मजमुआ है, और इबादतें तीन किस्म की होती हैं, जो हम नमाज में अत्तहियात के अंदर तीन अल्फाज अदा करते हैं, अत्तहियातु वस्सलावातु वत्तय्यिबात, अत्तहियातु लिल्लाह वस्सलावातु वत्तय्यिबात। ये तीन अल्फाज हम अदा करते हैं, अत्तहियात अस्सलावात अत्तय्यिबात। उलमा ने इनकी तशरीहात में लिखा है, अत्तहियात उन इबादतों को कहते हैं जिनका ताल्लुक जुबान से होता है, तिलावत है, जिक्र अज़कार है, और सलावात उन इबादतों को कहते हैं जिनका ताल्लुक बदन से होता है, जैसे नमाज के लिए घर से चलकर आप आते हैं, नमाज पढ़ते हैं आप तो बदन भी उसके अंदर शामिल होता है। तो नमाज बदनी इबादत भी है, जुबानी इबादत भी है, जिक्र अज़कार भी उसमें होते हैं। और एक इबादत की तीसरी किस्म है जिसको अत्तय्यिबात कहते हैं, जो इसमें आए अल्फाज आया है। अत्तय्यिबात वो इबादतें हैं जिनका ताल्लुक माल से है, सदक़े खैरात, अल्लाह के रास्ते में खर्च करना, अल्लाह की खातिर गरीबों मिस्कीनों परेशान हालों के काम आना, उनके काज में उनके लिए खर्च करना, ये सब माली इबादत है। हज जो है इन तीनों इबादतों का मजमुआ है। जुबानी इबादतें भी हज में होती हैं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक, अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। तो हज जुबानी इबादतें भी उसमें शामिल हैं और बदनी इबादतें भी उसमें शामिल हैं कि आप घर से बैतुल्लाह जाते हैं तो कितने मशाकिल कितने मुजाहिदे आपको करना पड़ते हैं बनफ्स नफीस। तो गोया ये जिस्मानी इबादतों का भी मजमुआ है, और बगैर माल खर्च किए हज नहीं होता। हज के अंदर हजारों रुपया लाखों रुपया खर्च करना पड़ता है, तो गोया कि ये माली इबादत भी है। तो हज मजमुआ है जुबानी बदनी और माली इबादत का, इसीलिए इसको अफजलुल जिहाद कहा। ये इसके फजाइल में बात है। इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स ने हज किया, इस तरह हज किया कि उसने अपने हज के अंदर कोई नाशायस्ता बातें नहीं करी, बेहयाई की बातें नहीं करी और नाफरमानी नहीं की, तो वो ऐसा वापस होता है हज से, रजा का यौम मिन वलदत हो उम्मुह, जैसे उसकी मां ने अभी उसे जन्म दिया। और जिस शख्स ने इस्तेताअत पाकर हज को नहीं किया, उसके बारे में यह आता है कि फरमाया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जिस शख्स ने हज की वसअत को रखा और फिर उसने हज को नहीं अदा किया, तो वो चाहे फलयमुत इंशा यहूदीयन औ नसरानिया, चाहे वो यहूदी होकर मरे या नसरानी होकर मरे। इसी तरह फरमाया कि जिस शख्स को हदीस कुदसी में, जिस शख्स को मैंने वसअत अता फरमाई और जिस्मानी सेहत भी उसको अता की, उसके बावजूद 5 साल उस पर गुजर गए और फिर उसने हज नहीं किया, तो फरमाया वो महरूम हैं, वो महरूम हैं। तो ये वाइदे हैं हज से मुताल्लिक। तो ये पहली बात थी
जो फ़ज़ाइल हज और हज से मुतालिक वईदों से थी। अब उसके बाद दूसरी बात, हज के अंदर, हाजी के अंदर हज की सिफात का आज फ़क्दान क्यों है, ये दूसरा पॉइंट है। हकीकत हज से मुतालिक ये बात है। देखिए, हम बचपन में ये देखते थे कि बहुत से हाजी जब हज करके आते थे तो हमने देखा बहुत से ऐसे हजरात उनमें से थे कि हज से पहले की उनकी जो ज़िंदगी थी, हज के बाद की ज़िंदगी, उनकी ज़मीन आसमान का फ़र्क था, इनकलाब उनकी ज़िंदगियों में आ जाता था। हज के बाद की ज़िंदगियों में इनकलाब आ गया, सूरत बदल जाती थी, सीरत बदल जाती थी, सूरत में तब्दीली, सीरत में तब्दीली, चेंजेज और रिवोल्यूशन आ जाता था। लेकिन आज ये देखते हैं कि उनके लिए अगर 95% तब्दीली आ जाती थी तो आज हाल यह है कि हाजी हज करने के बाद 95% उनकी जिंदगी में जो क्वालिटीज हैं, जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं हज के, वो नहीं आते। जैसे हज से पहले जिंदगी थी वैसे ही हज के बाद की जिंदगी है। बहुत से वाकयात सामने आते रहते हैं, किसी ने कोई किसी को सताया, तकलीफ दी, मामला खराब उसके बात सामने आई तो किसी ने कहा, मियाँ तुम्हें मालूम है वो हाजी साहब भी हैं, अरे वो हाजी होकर ऐसा करता है, ये बातें सामने आती हैं। तो मालूम ये हुआ कि उन लोगों के लिए जो हमारे असलाफ थे जब वो हज करते थे, उनकी जिंदगी में हज के बाद 95% चेंजेस और रिवोल्यूशन आता था। आज के हाजी के अंदर 95% चेंजेस और रिवोल्यूशन नहीं आता, और बाज लोगों में तो रेडिकल चेंज आ जाती थी, आज कुछ भी नहीं है, मालूम ही नहीं होता कि ये अलहाज हैं भी कि नहीं। जब नाम के आगे लिखा हुआ देखते हैं अलहाज, तब मालूम होता अरे माशाल्लाह हाजी साहब भी हैं। वजह क्या है, ये सवाल का जवाब आपको ढूंढना है और हमें भी ढूंढना है आज के इस लेक्चर के अंदर। यही बताने की कोशिश करूंगा, जो हजरात हज करने जाने वाले हैं, जो हज करके आ गए हैं और जो हज का इरादा रखते हैं, उन सब के लिए इसके अंदर गौर व फिक्र करने की बहुत अहम बातें हैं। तलाश करें, इस जवाब को तलाश करें, तब्दीली क्यों नहीं आती। तो उसकी वजह यह है, जब वो लोग जाते थे तो सबसे पहले अपनी नीयतों को दुरुस्त करते थे, उनकी नीयतों में इखलास होता था। हमारी नीयतों के अंदर यह देखा गया कि इखलास नहीं है, जाते हैं तो फोटो आना, आते हैं तो फूल मालाओं से इस्तकबाल होना, रियाकारी अक्सर पाई जाती है। दूसरी बात यह देखी, वो जाते थे तो मामला दुरुस्त करके जाते थे, अगर किसी की अमानतें उनके पास हैं तो अमानतें वापस करते थे, किसी से उनके दिल दुखे, उनकी जात से किसी के दिल दुखे हुए हैं, किसी के हुकूक सल्ब कर लिए हैं तो वहां पहुंचते थे, अदा करते थे, माफी मांगते थे, मां बाप नाराज हैं तो मां बाप से माफी चाहकर, बहन भाई नाराज हैं तो उनसे माफी मांगकर, पड़ोसी नाराज हैं तो पड़ोसियों से माफी मांगकर, सच्ची तौबा करके नादिम बनकर, ताइब बनकर फिर आबिद बनते थे वो। जब इबादत में नदामत शामिल हो तो फिर अल्लाह की तरफ से हिदायत मिलती है। आज हमारी इबादतों में नदामत नहीं है, इसलिए हमारी इबादतें हिदायत से खाली हैं। तीसरी बात यह थी, उनकी कमाई जो होती थी बहुत प्योर कमाई से जाते थे हज के लिए। हमारे यहां पर कहीं कहीं यह देखने में आया कि कुछ भी इसका ख्याल नहीं है कि यह कमाई कैसी है। पहलवान की महीने के और हफ्ते की वसूली की जो है उससे हज कर रहा है, इधर से दगल फसल की कमाई है उससे हज कर रहा है, कोई ऑफिसर है रिश्वत की कमाई है उससे हज कर रहा है, उमरे के वीजे से गए और रुक गए और हज करके आ रहे हैं, यह बेईमानी का हज। बहुत से ऐसे भी होते हैं
उमरा अदा हो रहा है 30,000 और 35,000 में या 40,000 में, और हज 2.25 लाख, 3 लाख, 4 लाख में। उस उम्रे से गए और हज करके आ गए, ये बेईमानी का हज है। गो के हज तो अदा हो जाएगा लेकिन ये धोखे का हज है। उलमा इस बात को कहते हैं, तो हमारे हजों के अंदर कमाई पर भी हम तवज्जो कम देते हैं, इस पर भी तवज्जो थी उनकी, मामला की भी दुरुस्ती होती थी, नियतों की भी दुरुस्ती होती थी। और फिर वो हज होते थे पानी के जहाज से, अक्सर पानी के जहाज से हज हुआ करते थे। कितने दिनों में पहुंच रहे हैं, इधर पानी उधर पानी, मशरक में पानी मगरब में पानी, शिमाल में पानी जनूब में पानी, ऊपर अल्लाह नीचे पानी, पानी पानी, और अक्ल सोच सोच के हो जाती थी पानी पानी, हर तरफ अल्लाह ही अल्लाह अल्लाह ही अल्लाह। तो मौत सामने दिखती थी, एक खौफ पैदा होता था। इसलिए बड़ी खौफ के अंदर बड़ा इखलास पैदा होता है इबादत के अंदर, खौफ में इबादत में बड़ा इखलास पैदा हो जाता है। पूरे रास्ते बड़ा इखलास, बड़ी इबादतें रहती थी। अब इन इखलास वाले लम्हात के साथ और इन पाकीजगियों के साथ, तहारत के साथ, जब वो वहां पहुंचते थे, पाकीदा लिबास, पाकीदा गिजा, पाकीदा नियत और पाकीदा आरजुएं, पाकीदा तमन्नाएं लेकर पहुंचते थे, और फिर वहां पर रोते थे, गिड़गिड़ाते थे, तो फिर अल्लाह ताला उनकी जिंदगी को मुनव्वर कर देता था। और फिर वह तज़व्वदू फ़इन्न खैरज़्ज़ाद तक़वा, जो हज की रूह है कि तुम तोशा लो, और बेहतरीन तोशा तो तकवे का तोशा है, हज का तोशा तकवे का तोशा है। यानी इससे यह मालूम हुआ कि हाजी जब हज करके आए तो उसके साथ तकवे का टिफिन कैरियर होना चाहिए, वो वहां से तकवे का तोशा लेकर आए। लेकिन आज इस बात पर तवज्जो कम होती है। मोहतरमा ने जो फहरिस्त रख दी है कि वहां बड़ा अच्छा सोना मिलता है, वहां ये चीज बड़ी अच्छी मिलती है, देखिए भूल के मत आना, उसकी तो फिक्र रहती है, अपने साथ वो तोशा लाने की तो फिक्र रहती है। लेकिन अल्लाह ने कहा तज़व्वदू फ़इन्न खैरज़्ज़ाद तक़वा, हज के अंदर तकवे का तोशा ले लो और तकवे का तोशा लेकर आओ। इसकी आरजू कितने हाजियों को होती है कि हम वहां से गए और जब वहां से आए तो इस हाल में आए कि तकवे का तोशा हमारा, हमारी गिजा बन जाए और हमारे साथ हो, और फिर पूरी जिंदगी हमारी रूह उस रब्बानी तोशे से, उस डिवाइन टिफिन कैरियर से खूब फैजयाब होती रहे, खूब ताकत हासिल करती रहे। तो ये रूह थी। अब देखिए जो हज, रिवायती हज और हकीकी हज, इसके अंदर अब क्या फर्क है। तो अब ये बात कि उनके अंदर तब्दीली क्यों आती थी और हमारे अंदर क्यों नहीं आ रही, उसकी वजह मैंने आपको बताई। अगर हम भी इन बातों का ख्याल रखेंगे तो इंशाअल्लाह हमारे अंदर भी वो तब्दीलियां आएंगी। अब उसके बाद आमाल हज और मतालिब हज, इसमें हम कंपैरिजन करेंगे, रस्मी हज कैसा होता है और हकीकी हज कैसा होता है, ट्रेडिशनल हज एक्चुअल हज, इन दोनों के अंदर कंपैरिजन करने की कोशिश करेंगे। देखिए हज के लिए जब यहां से निकलते हैं तो साफ शफाफ होकर, नहा धोकर, एहराम बांधकर, बहुत से हाजी जो जाते हैं 99% एहराम बांधकर यहां से निकलते हैं, नहा धोकर सफेद लिबास के अंदर यहां से निकलते हैं। अब ये सफर जो है
और फिर उसके अंदर एहराम भी बगैर सिले कपड़ों का पहनकर निकलते हैं। इसको आप सिर्फ एक ट्रेडिशनली मत लो कि बस एक ये रिवायत है, हमें इसको अदा करना है, बल्कि इसमें यह समझो कि तमाम आलाइशों से पाक होकर गुस्ल के वक्त यह भी नियत करो कि मैंने ये जिस्मानी गुस्ल के साथ साथ अपनी रूह का भी मैंने गुस्ल किया है, और ये एहराम मेरे जिस्म का लिबास नहीं है, अब मेरे रूह का भी लिबास होगा, और ये सफेद लिबास पाकीज़गी रूह की अलामत है। अब मेरे कैरेक्टर में ऐसी पाकीज़गी, ऐसी शफाफियत रहेगी जैसा ये लिबास साफ सुथरा और साफ शफाफ है। उसके बाद जब यहां से चलते हैं तो ये ना समझें आप, एक रिवायती हज ये है कि बस सिर्फ बैतुल्ला पहुंच गए, हज को चले गए, नहीं, ये समझकर यहां से निकलें। उसमें हकीकत ये है कि मैं अल्लाह का मेहमान हूं, अल्लाह के घर जा रहा हूं, अल्लाह मेरे मेज़बान हैं, मैं उसका मेहमान हूं। क्योंकि हदीस के अंदर आता है, जो भी मेरे घर आता है, जो भी मेरे घर आता है वो मेरा मेहमान है, मैं उसका मेज़बान हूं। तो ये समझकर आप जाएं कि आप अल्लाह के घर जा रहे हैं तो आप अल्लाह के मेहमान हैं और अल्लाह आपका मेज़बान है। किस दर्जे में, किस तरह, किस नियत से आपको जाना चाहिए, तो ये बहरहाल अब यहां से आपकी रवानगी की बात हुई। उसके बाद जिस तरह आप हज के लिए एहराम बांध कर जाते हैं, बगैर एहराम के अगर आप मीकात से दाखिल हुए तो फिर आपको वापस मीकात पे आना पड़ेगा और फिर एहराम बांधकर फिर दाखिल होना पड़ेगा, नहीं तो हज आपका ये शरायत हज में से है, हज सही नहीं होता, हज सही नहीं होता। तो ये जो एहराम बांधते हैं इसमें इस बात का भी ख्याल रहे कि ये दरअसल डिवाइन यूनिफॉर्म है, यूनिफॉर्म है ये एक रब्बानी यूनिफॉर्म है। अब मैंने ये पहन लिया है, जब आप यूनिफॉर्म पहन लेते हैं और आप किसी सर्विस के अंदर हैं और उस सर्विस के में आप वहां पर एक सर्वेंट हैं, अब आपने वहां का यूनिफॉर्म पहन लिया तो आप क्या है, आप वहां का के एक फर्द बन गए और तमाम फैसिलिटीज जो वहां पर एक मुलाजिम के लिए हैं वो सब आप यूटिलाइज कर सकते हैं। तो आप जिस वक्त ये एहराम पहने तो ये समझिए कि अब रब्बानी यूनिफॉर्म पहन लिया है आपने, अब ऑन ड्यूटी हो गए, आप ऑन ड्यूटी हो गए, अब रब की ड्यूटी पर आ गए हैं आप, अब कोई ऐसी बात ना हो कि जो ड्यूटी पर असरअंदाज हो, कोई ऐसी बात ना हो। अब वो आगे आ रही है कि वो कौन सी बातें हैं जो ड्यूटी पर नजर असरअंदाज होती हैं, वो कौन सी बातें, कि अब आपको ड्यूटी करना है कि अहकाम खुदा की तकमील के लिए ऑन ड्यूटी रहकर मुझे हर वक्त अब्दियत की और बंदगी की डिफिनीशन समझना है और उसी पैरामीटर में मुझे रहना है। ये आप यहां से चले। अब उसके बाद तवाफ, जब यहां से जाते हैं तो अब तवाफ हज में तवाफ होता है। अब रिवायती एक तवाफ यह है कि आपने गोल गोल परिक्रमा कर ली, घूम लिए, तवाफ कर लिया, नहीं, अब हकीकत, हकीकी तवाफ क्या है, हकीकी तवाफ यह है कि यह समझकर तवाफ करें कि जैसे एटम के अंदर न्यूक्लियस होता है, इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन प्रोटॉन का जैसे न्यूक्लियस होता है, और वो जो एटम्स हैं वो न्यूक्लियस के अतराफ ही घूमते हैं, बिल्कुल इसी तरह आप ये समझिए कि रब्बुल जलाल के घर के अतराफ में ये जो तवाफ कर रहा हूं, मेरा तवाफ ये जो घर के रब्बुल जलाल ये घर के अतराफ हो रहा है, बीच में अल्लाह का घर है और मैं इसके चारों तरफ जो तवाफ कर रहा हूं, गोया इस बात का मुझसे तकाजा है कि ओ मेरे बंदे, जिस तरह तू मेरे घर का तवाफ कर रहा है, मेरे अतराफ चक्कर लगा रहा है, इसी तरह
इस तवाफ का तकाजा यह है कि तू अपनी जिंदगी के अंदर मुझे अपनी जिंदगी का महवर बना, अपना न्यूक्लियस बना और पूरी जिंदगी मेरी मर्जियात के अतराफ ही तू गुजार दे। टोटल डेडिकेशन और टोटल सबमिशन मेरे लिए हो, यह है हकीकत उस तवाफ की। अगर ये नहीं है आपके अंदर तो बस गोल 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 घूम लिए और बस आ गए। ये हकीकत है, ये हमें उस वक्त जब हम वहां पर तवाफ करें तो इस बात का हमें ख्याल रखना चाहिए। इसी तरह आप देखिए तीन शौत के बाद, यानी तीन जो आप चक्कर लगा लेते हैं, उन तीन इब्तदाई चक्करों में रमल करना होता है। जो लोग गए हैं वो जानते हैं रमल, थोड़ा सा अकड़ कर चलना, जरा तेज चलना इस तरह, और फिर आम जैसी चाल है ऐसी चलना। ये समझें कि ये क्या है, ये क्यों है। बस उन्हें देखता जरा यूं करते हुए दौड़ते हुए तो ये भी दौड़ने लगे, ये भी जरा सीना फुला के चलने लगे। क्या हकीकत है इसकी? इसकी हकीकत ये है कि उस जमाने के अंदर जब हज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, सहाबा आपके साथ थे, तो ये बात थी, लोग कहते थे कि ये मदीने का जो बुखार है वो बड़ा मशहूर था, कमर तोड़ देता था लोगों की। तो कुछ लोगों की जुबान से ये सुना आपने, अरे एक मदीने वाले आए हैं जहां बुखार बड़ा वहां का ऐसा होता है, ये सुना आपने। तो आपने सहाबा से कहा कि जरा अकड़ कर चलो ताकि बातिल पर इसका असर पड़े। तो मालूम यह हुआ कि ये तवाफ के अंदर इस बात का आजम करें कि आप बातिल पर मुआसिर बनेंगे, मुतासिर नहीं होंगे बातिल से। ये है उसकी हकीकत। बातिल पर आज हाल यह है कि हम बातिल से मुतासिर हो रहे हैं, मुतासिर हो रहे हैं। जब तक ओल्ड सिटी में थे, हिंदुस्तान में थे, माहौल दीनी था, तो माशाल्लाह नमाजें और चेहरा बुशरा सब बहुत अच्छा था। लेकिन जैसे ही फुर हुए, यूएसए पहुंचे, वहां से जब वापस आए तो मालूम होता, अरे मियां कौन है पता ही नहीं, मुतासिर हो रहे हैं, मुतासिर। न्यू सिटी, ओल्ड सिटी से न्यू में आ गए तो मुतासिर हो गए। वाह, ईमान की कमजोरी है। इतना ताकतवर ईमान, इतना ताकतवर ईमान हो कि आप बातिल पे मुअसर बने, बातिल से मुतासिर ना हो। मुअसर माने असर डालने वाले, मुतासिर माने असर कबूल करने वाले। तवाफ हमें यह सिखाता है। उसके बाद है जनाब अली, सही है, तवाफ के बाद सही करते हैं, दौड़ते हैं। क्या मतलब है? राह खुदा के अंदर मेरी सारी कोशिशें काविशें राह खुदा के अंदर रहेंगी। मेरा दौड़ना भागना कोशिशें काविशें सब कुछ मेरे रब के लिए होंगी, रब के लिए होंगी। ये उसके अंदर हमें जो हकीकत है, उसके अंदर ये हकीकत है। इसी तरह वकूफ आरफा के अंदर हदीस के अंदर आता है अल हज्जो आरफा। हज जो है वो आरफा है, वकूफ आरफा है, आरफा है। हज के अरकान जो चार हैं उनमें से एक वकूफ आरफा, आरफात में ठहरना है। अब वहां पर हमने देखा बहुत से लोगों को कि जो सैयदना इब्राहिम की दुआ थी कि अल्लाह इनको फलों की रोजी दे, तो वहां पर देखा हमने, यहां तो 15 रुपये और 20 रुपये वाला सेब खाते थे, 25 रुपये वाला खाते थे, लेकिन जब हज में पहुंचे इतना मिल रहा है, इतना मिल रहा है, संभाले नहीं संभल रहा, फ्री फ्री ऑफ कॉस्ट। तो हमने देखा बहुत से लोगों को कि बस जाना और मुख्तलिफ फलों को लाना और रखना, फिर जाना फिर फ्रूट्स की बाटल लाना रखना, फिर जाना ये मशरूबात लाना रखना। अच्छा हैं अकेले और इतना जमा कर लिया है कि माशाल्लाह पूरी फैमिली खाए। नतीजा ये होता है आधा खाते हैं आधा फेंकते हैं, खाने में ही लगे रहे। फिर उसके बाद आखिरी वक्त में छोटे घर बड़े घर, छोटे घर बड़े घर, ये भी देखा हमने। अरे वहां पर ये मकसद थोड़ी है, ये रिवायती हज है, बस अब ठहरना है यहां पर, बस ठहर गए चंद घंटे गुजर गए उसके बाद छुट्टी। नहीं नहीं नहीं, आरफात मारिफत से है। और हदीस में आता है ये जो मकाम आरफात का है, महशर का जगह है, महशर का मकाम है ये, यहां पर महशर बरपा होगा। जब आरफात में आप पहुंचे तो वहां पर महशर की रोज है, महशर की बात आपके जहन में आ जाए, फिक्र आखिरत आपके जहन के अंदर आ जाए,
फिक्र आखिरत आपके जहन में आए, वहां की तैयारी करें। अय अल्लाह वहां मेरी जिंदगी संवार दे, वहां के अजाब से बचा ले, तेरी नाराजगी से बचा ले। अय अल्लाह उन बातों से जो बातें मेरी आखिरत को तबाह कर दें उनको बचा ले। ए अल्लाह अपने अर्श के साए में मुझे वहां पर जगह दे। ए अल्लाह मैं कमजोर हूं, आजिज हूं, चारों तरफ से शैतान घेरे हुए है, तेरा करम तेरा फजल ही मुझे आखिरत के अंदर कामयाब और कामरा बना सकता है। अगर तेरा साया न मिला, तेरी रहमत न मिली, तो ए अल्लाह मैं बर्बाद हो जाऊंगा। ये वकूफ़ अरफात में दुआएं करना है, खूब दुआएं करना है। अल्लाह के नबी खूब दुआ करते थे, खूब दुआ करते थे, खूब दुआ करते थे। ये अरफात से मुतालिक बात थी। तो दुआ मुनाजात और महशर को याद करें और आखिरत की फिक्र अपने अंदर पैदा करें, यह बात। उसके बाद अब यह है कि वहां पर रमी जमरात होती है हज के अंदर, कंकर मारते हैं शयातीन को। बहुत से लोग ये समझते हैं कि बस शयातीन मौजूद हैं और उनको मार रहे हैं और बड़े गुस्से में मारते हैं। बाज लोगों को देखा गालियां भी दे रहे हैं, बास को देखा जूते उतार के फेंक रहे, बास को देखा वो छोटे पत्थर के बजाय चने के दाने के बराबर मारना बड़े पत्थर मार रहे। नादानी है, बेवकूफी है, ये क्या है? पहले दिन सात और उसके बाद एक को पहले दिन मारना है, फिर दो दिन या तीन दिन आपको जो रहना है, तो फिर तीनों को 21-21 मरतबा, सात सात मरतबा सबको मारना है। यह क्या है? खाली बस गुस्सा निकाला और बस आ गए? नहीं, यह रिवायती हज है। इसमें हकीकत क्या है? जहां जहां बहकाया था शैतान ने सैयदना इस्माइल को, राह खुदा में बहकाया था। मालूम है कहां लेकर जा रहे हैं? इसलिए लेकर जा रहे हैं, सैयदना इस्माइल ने उसका मुकाबला किया था। यह रमी जिमार वो याद दिलाती है, सुन्नत इस्माइली याद दिलाती है। इसका मतलब यह है जब आप रमी जिमार करें, हदीस के अंदर आता है अल्लाह के नबी हर कंकरी के ऊपर अल्लाह अकबर कहते थे, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। मतलब यह है कि जब रमी जिमार करें, जिमार कंकरी को कहते हैं, रमी माने फेंकना, जब वो फेंकें तो यह आजम हो, यह आजम हो कि जितने भी वसाविस शयातीन आएंगे और शैतान जिस जिस राह में, राह खुदा में मेरा मेरे सामने आएगा, मेरी राहें रोकेगा, मैं सिर्फ और सिर्फ रब की बड़ाई के अंदर और रब की किबरियाई के अंदर और रब को अपना रब और मालिक मानकर उसके करम और फजल से इन सब का मुकाबला करूंगा, उसका मुकाबला करूंगा। ये रमी जमरात है, ये हमें सिखा दी। उसके बाद फिर हलक कराते हैं। ये हलक क्या है? हलक करा लिया, बस हलक करा लिया, आग क्या है? ये काय की अलामत है। हलक अलामत है कि अब साफ शफाफ हो गए, सब मेल कुचेल खत्म कर दिया आपने, सब खत्म कर दिया। मतलब यह है जितने मेल कुचेल मादियत के थे अब वो सब खत्म हो गए। अब नए सिरे से जो जिंदगी हज के बाद की है, अब वो जिंदगी मुझे गुजारना है। अब वो जिंदगी कैसी है हज की, वो आपको बताऊं मैं, जो हज के मतालिब में से हैं। फरमाया कि अतिमुल हज वल उमरत लिल्लाह, हज और उमरे को अल्लाह के लिए पूरा करो। वहां भी लिल्लाह अलन्नास हज्जुल बैत कहा, यानी इखलास आना, हज और उमरे के अंदर इखलास आना, तो हाजी की जिंदगी में इखलास आए। इसी तरह फरमाया फमन फरद फीहिन्नल हज फला रफथ वला फुसूक वला जिदाल फिल हज। रूह है हज ये है, मतालिब हज ये हैं कि जो हज करे वो ना बेशर्मी की बातें करें, बेहयाई की बातें करें, ना नाफरमानी की बातें करें, ना लड़ाई झगड़ा करें। हज का तकाजा यह है कि अब मेरी जिंदगी जो गुजरेगी बेहयाई से दूर, नाराजगी से दूर, फिस्को फजूर से दूर, लड़ाई झगड़े से दूर गुजरेगी। इसी तरह फरमाया फज तनेबू रिज समिन अलौसान वज तनेबू कौल अजूर, जब तुम हज कर चुको तो अब बुतों की गंदगी से बचो और झूठ बात से बचो। इसी के अंदर उलमा ने लिखा है झूठी गवाही भी इसमें शामिल है, उससे बचो। और एक रिवायत के अंदर है झूठी गवाही, झूठ बोलना शिर्क है, उससे बचो। तो ये हज के तकाजे हैं, हज के मतालिब हैं कि हाजी अब ये आजम करे
कि मुझे हज के बाद की जिंदगी में शिर्क नहीं होगा, मेरी जिंदगी में ना गले में गंडा ताबीज होगा, ना हाथ पे गंडा ताबीज होगा, ना यहां सर टिकेगा ना वहां टिकेगा, ना ये झंडा ना वो झंडा, ना ये गंडा ना वो गंडा, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, ये आजम करें। जिंदगी शिर्क से पाक होगी, जिंदगी झूठ से पाक होगी। ये हैं हज के तकाजे, ये हैं हज के तकाजे। उसके बाद अब कुर्बानी की बात आती है। कुर्बानी के अंदर जब हाजी कुर्बानी करता है, अब इस पे बात हम खत्म करेंगे, कुर्बानी क्या है। लन यनालल्लाह लहूमहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालहु तक्वा मिनकुम। हरगिज हरगिज अल्लाह को ना कुर्बानियों के खून पहुंचते हैं ना गोश्त पहुंचते हैं, बल्कि तुम्हारा दिल का जो डर और खौफ है, तकवा है, वो पहुंचता है, वो पहुंचता है। हाबील और काबील आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों ने कुर्बानी की। छोटे की कुर्बानी कबूल हो गई, बड़े की कुर्बानी कबूल नहीं हुई, बड़े बेटे की, छोटे की हो गई। बड़े भाई ने कत्ल के इरादे से हाथ बढ़ाया तो छोटे भाई ने कहा, भाई साहब इन्नमा के तकब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तकीन, कुर्बानी तो मुत्तकियों की अल्लाह कबूल करते हैं, यानी परहेजगार लोगों की, अल्लाह की नाराजगी कामों से बचने वालों की। इससे यह मालूम हुआ कि कुर्बानी के लिए तकवा जरूरी है। जितने इबादात हैं, जितनी कुर्बानियां हैं, उन सब के अंदर अगर अल्लाह का डर और खौफ है, तकवा है, परहेजगारी है, तो वो ग्राउंड है, उस वो एक बेस है, उसी बेस पर कुर्बानी कबूल होती है। कुर्बानियों में तकवा आना चाहिए, कुर्बानियों में इखलास आना चाहिए। और सैयदना इब्राहिम ने जो कुर्बानी की, उनकी कुर्बानी कुल्ली कुर्बानी थी, हमारी कुर्बानी जुज़वी कुर्बानी होती है। एक अजीब सी बात लगेगी आपको, सैयदना कुर्बानी की, सैयदना इब्राहिम की जो कुर्बानी थी, मैं इसलिए कह रहा हूं उनकी कुर्बानी कुल्ली थी, उसके अंदर जान की कुर्बानी शामिल थी, आल की कुर्बानी शामिल थी, माल की कुर्बानी शामिल थी, वतन की कुर्बानी शामिल थी, जज्बात की कुर्बानी शामिल थी। असल तो बेटा था, वो कुर्बानी थी, वो कुर्बानी थी उनकी। और फिर यानी नवी तारीख जिस दिन अरफात में क़याम होता है, हाजियों का वकूफ अरफा होता है, उस बड़े फजाइल, बड़े फजाइल उस दिन आता है जो शख्स रोजा रखे एक साल माजी के और एक साल आने वाले, गुजरे हुआ एक साल, आने वाला एक साल गुनाहों का अल्लाह कफारा फरमाते हैं। तो इस दिन बड़ा अहतमाम करें, और जो हजरात कुर्बानी देने वाले हैं ये मुस्तहब हुक्म है कि वो जो कुर्बानी दे रहे हों वो ना अपने चांद दिखने के बाद ना अपने बाल काटें, ना अपने नाखून तरशें। दार हो जाहिदन फिर दुनिया रागिबन इलल आखिरा, ये उन्होंने तशरीह करी है हज मबरूर की। जब वहां से आए तो दुनिया की रगबतें खत्म हो जाएं और अल्लाह की रगबतें उसकी जिंदगी के अंदर आ जाएं। ये हज मबरूर की सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह ने तारीफ की है। अल्लाह हम सबको अपने करम से, अपने फन से हज मबरूर नसीब फरमाए, बार बार नसीब फरमाए। और जो हज के तकाजे हैं, अल्लाह ताला उन तकाजों को पूरा करके हज के को गुजारने की और हज अदा करने की तौफीक अता फरमाए। इबादात के तकाजों को पूरा करके जो इबादत की जाएंगी वो फ्रूटफुल होंगी, समर आवर होंगी, और इबादात खाली फॉर्म के साथ की जाएंगी, उसमें स्पिरिट नहीं होगी, तो बस खाली वो ऐसा है जैसे कि बस फल तो हैं लेकिन मिट्टी के फल किसी काम के नहीं हैं, शोपीस, बस शोकेस में रखने के हैं। तो अल्लाह ताला हमें हकीकी हज, मबरूर हज अता फरमाए, और जिन लोगों के हज हो गए हैं अल्लाह उनके हजों को कबूल फरमाए, और अल्लाह ताला अपने करम से, अपने फल से ईमान पर हमें कायम रखे और ईमान पर ही खात्मा हमारा करे, और हमसे अल्लाह राज़ी हो और हमसे अपनी रज़ा वाले काम दे। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।